हमारी बिल्ली मौसी बनी थी। कैसे बनी थी? म्याऊ। बिल्ली बोली। कैसे बोलती है बिल्ली? ये देखिए हमारे बच्चे कितने अच्छे हैं, इनको सभी जानवरों की आवाज़ भी निकालना सिखा दिया है और ये बहुत अच्छे से इस काम को करने भी लगे हैं। तो ऐसी ही कुछ आवाज़ें हम आपको आज सुनवाने वाले हैं। हमारी वीडियो को जो पहली बार विजिट कर रहे हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। लेट्स स्टार्ट द वीडियो। तौहीद आ जाओ बेटा। आपका नाम क्या है? वेरी गुड। आप कौन से विद्यालय में पढ़ते हैं? तो तौहीद आप आज किन किन जानवरों की आवाज़ निकालने वाले हैं, बताओ क्लास को। वेरी गुड, वेरी गुड। और ठीक है, वेरी गुड। तो आप आज इन चारों जानवरों की आवाज़ सब बच्चों को निकाल के बताएंगे, ठीक है? ठीक है। तो आप किसकी आवाज़ निकाल के दिखाएंगे? वेरी गुड। बकरी को क्या बोलते हैं? ओके, क्लैपिंग कर दीजिए इनके लिए सब। स्टॉप। तो अब तौहीद किसकी आवाज़ निकाल के दिखाएंगे आप सबको? वेरी गुड, निकालो। अब आप नेक्स्ट किसकी आवाज़ निकालने वाले हैं बेटा? वेरी गुड। डॉग मीन्स? वेरी गुड, निकालो। अरे बाप। तौहीद अब आप किसकी आवाज़ निकालने वाले हैं बेटा? वेरी गुड। कैट मीन्स? बिल्ली बोली। चलो करो, निकाल के दिखाओ। आ जाओ। तौहीद सिट डाउन। क्लैपिंग फॉर शिवम। स्टॉप। शिवम, आप कौन सी क्लास में पढ़ते हैं? वेरी गुड। तो आज आप किन किन जानवरों की आवाज़ निकालने वाले हैं? जोर से बोलो बेटा। वेरी गुड, निकालो। अब आप किसकी आवाज़ निकालेंगे बेटा? स्नैक। स्नैक को क्या बोलते हैं? सांप। वेरी गुड। अब निकालो आप। अब आप किसके साउंड निकालने वाले हैं बेटा? वेरी गुड, निकाल के दिखाओ। हेलो दीप। हेलो मैम। कैसे हो आप? अच्छा मैम। वेरी गुड, आप बहुत सुंदर लग रहे हो। आप आज किसकी आवाज़ निकालोगे? वेरी गुड। पिल्ले को क्या बोलते हैं? पिल्ले को क्या बोलते हैं? अरे वाह, क्लैपिंग कर दीजिए सब। अब आपको सब पपी के साउंड निकाल के दिखाएंगे। ओके, स्टार्ट। निकालो एक बार और। वेरी गुड। अगर आपको ये वीडियो हमारी अच्छी लगी तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाय बाय बच्चों।